क्या ये चैनल नू सब्सक्राइब करो जोर दी ये चैनल नू सब्सक्राइब करो। हाँ अंकल जी की गल सुन लो जी, ठीक है जी। हाँ जी, क्या हाल चाल आपके भाइयों। तो भाई वेलकम अगेन टू माय चैनल। तो भाई आज की वीडियो बड़ी मस्त होने वाली है। तो चल रहे हैं, पहले बच्चों को रोटी वोटी पा के हैं, तो बाकी आपको अपने बच्चों की, हर बच्चों की स्टोरी बताते हैं कि कौन कैसे आया हमारे घर पे। तो चलो साथ में रोटी पाएंगे और साथ में दिखाते चलेंगे और नाम बताएंगे आपको उनके सबके। वही चैनल बने रहना भाई, जो नवा बंदा भाई इसमें सब्सक्राइब करना चैनल को भाई, ठीक है। तो चलो चलते हैं। हेलो नन्नू, क्या हाल चाल मेरे भाई। नल्लिए ये देख लो, वेला ना कोई काम ना कोई काज, क्या देख रहा है भाई। कुछ नहीं है भाई को यार, मस्त हो रखा है। ये हमारी देसी पिटबुल देसी पिटबुल। इन सबकी स्टोरी बताने का क्या हमने कि कैसे कैसे ये हमारे घर पे आए। सबकी स्टोरी बताते हैं, पहले हम बाहर वाले बताते हैं फिर इनकी बताते हैं आगे। चले शबील भी लेके आएंगे। ओए शबील पिएगा, ओए लड़के साले शबील पिएगा नहीं। चलो हेलो करो, हेलो। इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? ठीक है, कुत्ता से हाथ है। नींद आ रही है। जरा इसके बारे में बताइए, ये कैसे आया था। ये आपके बर्थडे वाले दिन आया था। ये आया था मेरे बर्थडे वाले दिन 8 अक्टूबर को। मोटी और बब्बू पड़ गया था इसको वहाँ पे। इसके किसी ने ना कान कून काटे होंगे बचपन में, इसको पिटबुल बनाया होगा। तो बेचारा ऐसे ही आया था। इसके साथ में ना कानों में क्या स्टिचिंग हो रही थी ना, सारी वायर बेचारे कान में प्लास्टिक सारी इसकी निकाली जाएगी। बहुत लल्लू था, सीधा ही आ गया घर के अंदर बढ़ गया आते ही। ये पाजी जी की तो एंट्री ऐसे हुई थी हमारे घर पे। बहन जी की भी एंट्री ऐसे ही आई थी। मेहमान जी जैसे मर्जी आके, पता नहीं चला इनका कब आ गए। पार्क में घूम रही थी, छोटी सी थी, टिड्डर सी। तो रोटी पाई बस, उसके बाद से हमारे पास ही आ गई हमारी देसी इंडियन पिटबुल सो गई। और ये पाजी पता नहीं कैसे आ गए हमारे घर पे इनका पता नहीं कैसे हुआ उद्घाटन। हाँ जी भाई, आप कैसे आए थे। आप पे गोली खा के कैप्सूल के साथ आया। चलते हैं अगले डोबे में। ओ ऐसा नहीं बोलना। तो चलो भाई चलें। चलो रोटी पकाएं। मेन्यू चेंज हो गया था ना, चिकन है। ये पाजी का पता ही नहीं कहाँ से आ गए, नकली शेर मनाड। ये भाई छबील लगी है, देखो छबील। चले छबील मिली और भी नहीं है। चलो आप भी सेवा करो। आपके घर के पास इतने भी रोटी बेचते हैं, आपको फ्री आता है एक दो रोटी मारे से। चले देख लो, बिल्कुल लड़ाई नहीं करते, पता है अपना अपना खाना खाना है ना जी। तो आगे आपको दिखाते हूँ। और इधर आनी कहाँ जा रही है तू। ये है हमारी मटको और रोने लगी है पीछे। ये बेचारी सड़क में बेचारी कभी वहाँ धक्के खा रही, कहीं कहीं धक्के खा रही बेचारी। तो इसका नाम है मटको। तो इसको मेरा छोटा भाई और ये लड़की लेके आई थी। हाँ हाँ चोट लगी है। पसीटू बाहर निकल जाती है ना। लेके खा रही है। हाय रोटी ले ली, हाय रोटी ले ली। नहीं देनी नहीं देनी नहीं देनी नहीं देनी नहीं देनी छोटू, नहीं देनी नहीं देनी। ओए ओए चोट लगी ना इसके। स्प्रे इसका ना रोई की हुई है, शाम को लगाते हैं ना रोटी खाने का। काला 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 काला। चलिए चलो। तो ये हमारी न्यू फैमिली मेंबर, कोई 4-5 दिन हुए हैं आई को, बेचारी को कोई रोटी पाई है। चलो तो ये हमारा टाउ टाउ, इसको भी हमने पाला चारे को, छोटा था ये। इसके सारे भाई बहन मर गए तो ये बेचारा रह गया था टाउ टाउ। ये हमारी जेरी, ये मेरी जेरी सबसे बड़ी इनसे। इसको पॉकेट में लेके आया था इसको, तो छोटी सी को, तो सबसे बड़ी है। ये मेरी लाडो पैरी, ये पैरी आई अडोप्ट किया था इसको डॉग शो में से। इसकी अखबारों में बड़ी फोटो आई थी। ये हमारी सेलिब्रिटी है यहाँ पे। ये अपने बेटी जी राजू, इनका बेचारों का बहुत मुश्किल था। इन दोनों को ना पार्क हो गया था। जिनको पता है भाई, इस
बीमारी के बारे में उन्हें पता ही है कितनी बुरी होती है, कम भी चांसेस होते हैं बचने के। इसको और इसको हुआ था। ऑल क्रेडिट गोज टू हर, जिसने इनकी पोटियाँ सब कुछ, मतलब पता ही है जिसको पता है भाई कि पारो क्या होता है, तो उठाई, सब कुछ उठाई। घर वाले जो दिन रात को बेचारे को लेके गए, बहुत मुश्किल से बचाया था इन दोनों को, बहुत मुश्किल से। इसके 2 भाई थे, वो मर गए थे बेचारे, तो ये 2 रह गए थे। पर आज के दिहाड़ी ये दोनों इतने हरामजादे हैं ना, इतने हरामजादे, अब साले किसी को फड़कने नहीं देते यहाँ पे। तो ये टाउटाओ की माँ, ये टाउटाओ की माँ है। चलो, तो ये देखो मेरे सारे बच्चे, बाकी मेरे बच्चे चंडीगढ़ में भी है, उनके बारे में चंडीगढ़ जाऊंगा तब बताऊंगा। अभी ये इतने यहाँ पे है, 3-4 उधर है, फिर शाम को दिखाऊंगा उधर। बहुत सारे डॉगियों की कमी नहीं अपने को, सारे मेरे फैमिली मेंबर्स। ये मेरे बच्चे, तो ये मेरे बच्चे खा गए रोटियां, अब चलते हैं हम। ठीक है भाई, शरारत नहीं करनी किसी ने, ठीक है? चलो, मेरी सबसे बड़ी, मेरी प्यारी डोबरमैन, उसकी चिट लगाओ उसके भी यार। ओ फक यार, इनको इंजेक्शन लगाना पड़ेगा यार, इनको भी इंजेक्शन लगाना पड़ेगा दोबारा। शाम को तो मेरे हिसाब से ना औखा हो जाएगा ना। चलो बाय बाय, लव यू, मेरी जाने बनो, आता हूँ शाम को। तो चले भाई, जितने की निकलेंगे ना, तो ये भाई लोगों को पड़ जाते हैं, तो भाई हमें देख के थोड़ा इनमें जिगरा आ जाता है ना। तो ये यार, तो चलो चलते हैं, बाकी बीच में मिलता हूँ मैं। हाँ जी वीर जी, फिर आए आप गर्मी में, यहाँ पे बंदा नहीं मर सकता। और देखो जी, आज गिलास भी गया। आलू ले लो, गोभी ले लो, प्याज ले लो, ले लो ले लो ले लो ले लो। सब्जी लेने आया भाई। और अंकल जी ठीक ठाक हो? मस्त अंकल, मस्त आगे अंकल जी। हाँ मस्त। अंकल जी को छेड़े आगे, आओ अंकल को छेड़ते आगे। और अंकल जी क्या हाल चाल, ठीक ठाक हो? बढ़िया हो? कबीर मिला, कबीर मिली होती। ये अपने अंकल जी है, बड़े घैंट बंदे अपने, है नहीं? दुनिया देख रही सारी। हाँ, तो टीवी जाओगे तुसी? हंस देगा तो सच्ची। हेलो कर दो, हेलो कर दो, हेलो कर दो, सत श्री अकाल कर दो, सत श्री अकाल जी। क्या चैनल ਨੂੰ सब्सक्राइब करो, कहो ये चैनल ਨੂੰ, कहो क्या ये चैनल ਨੂੰ सब्सक्राइब करो, जोर दी, ये चैनल ਨੂੰ सब्सक्राइब करो। हाँ अंकल जी की गल सुन लो जी, ठीक है जी। हाँ जी, तो चलिए जी, बहुत गर्मी है, तो रोटी सारे पा लिया, देख कर चलिए सब्जी वब्जी लैके। ओ हाँ जी, आ गए घर इतनी गर्मी के बाद, रोटी रोटी पा ली है, छबीली बना ली है। ओ यार शिट, ओ नन्नू, ओ शिट ब्रो, ओ नन्नू, फक यू ब्रो, फक यू, फक यू टू बेबी। पूछ ला दिया ताड़ा गिफ्ट ताड़े वास्ते, आपने हमारे बच्चों का टेक केयर किया, हमें बहुत अच्छा लगा। तो जितना पीना है पियो, ठीक है, बाद में हो जाएंगे। ये हमारी मोटो पिप्पी जिप्सी से जितना गंद खिला लो उतना ही कम है। चलिए चलो चलिए चलो, ठीक है पापा छाड़ दे फोन, हेलो छाड़ दे, कुछ नहीं मिलना। हाँ जी, तो आपको सारे बच्चे दिखा दिए, बाकी सारे तो दिखाया नहीं है, क्योंकि अभी 2 ही मेरे बच्चे भी बेचारे पीछे ही पूरे हुए थे। एक का नाम जिमी था, एक का नाम बब्बू था। जिमी को बेचारे को डिस्टेम्पर था, ठीक है, उसकी मैं आपको फोटो पा दूंगा बेचारे की, ठीक है, बहुत प्यार करता था यार उन्होंने भाई। तो मेरा बब्बू था बेचारा, उसकी डेथ ऐसे हुई क्योंकि उसकी ना किडनी बेचारे की फेल हो गई थी, दोनों किडनियाँ फेल हो गई थी, तो इस कारण बेचारा पूरा हो गया था। तो बाकी मेरे चंडीगढ़ में भी बहुत डॉगी है, उनके बारे में बताऊंगा आपको मैं। तो नाम पहले आपको सबके नाम तो पहले, जेरी, बब्बू, जिमी, पैरी, इलकी, राजू, बिट्टू, नन्नू, अटको, टाउन टाउन, जिप्सी, अल्फा, कैरी, ब्लैको, डब्बी, कालो, कालू, हाँ कालू, बाउंसी, बाउंसर, पिट्टी, रोबोट, हाँ रोबोट, देख लो ना, चमकीला भी था, उनको पहले वो पीछे उठा लिया था उनको, चमकीला, हीरा, ये डॉगी थे। तो वो तो बाकी थोड़े आधे हमारे चंडीगढ़ में है, आधे हमारे यहाँ पे है, ठीक है भाई। तो वीडियो करते हैं फिर एंड, जिनको भाई वीडियो अच्छी लगी लाइक और शेयर सब्सक्राइब करना चैनल को। और पहली बार मैंने अंकल से बुलाया है, ठीक है, अंकल की बात सुन लेना। तो ठीक है भाई, यहीं पर एंड करते हैं ब्लॉग को। तो नेक्स्ट वीडियो में आपको मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, पीस आउट।